सब्सक्राइब करें मेरे चैनल वेमेंस की दुनिया को, बेल आइकन को ज़रूर से हिट करें। हे गाइस, वेलकम बैक माय चैनल वेमेंस की दुनिया। फ्रेंड्स, आज का मेरा वीडियो फ्रीज़ मैट के ऊपर है। अभी मैंने एक वीडियो फ्रीज़ मैट पर डाला था, बट वो सिलाई मशीन से उसकी पाइपिंग मैंने बताई थी। आज की वीडियो में मैं बताऊंगी कि बिना सिलाई मशीन के आप कैसे फ्रीज़ का मैट बना सकती हैं। कुछ लोगों को सिलाई मशीन से काम करना नहीं आता है, तो उनके लिए ये वीडियो बहुत हेल्पफुल होगा कि सिलाई मशीन के बिना भी आप किस तरह से खूबसूरत DIY मैट बना सकती हैं। तो DIY मैट बनाने के लिए हमको इस तरह का फाइल चाहिए, जो डॉक्यूमेंट्स के लिए या बच्चों के प्रोजेक्ट के लिए मार्केट में स्टेशनरी शॉप पे बड़ी इजीली मिल जाता है। 10 रुपये, 5 रुपये या कहीं कहीं 15 रुपये इसकी कॉस्ट होती है। और एक बार आप ऑनलाइन ज़रूर मिला लीजिएगा, इसी तरह का ऑनलाइन भी होता है, सेम कलर सेम डिज़ाइन का। तो हमें करना क्या, हमें इस तरह से निकाल लेना है इसको, और ये जो फ्रीजिंग वाला पार्ट है उसको हमें प्रेस करके इसको सीधा करना है। प्रेस कैसे करेंगे, हम डबल लेयर कपड़ा इस पर रख करके इस पर आयरन कर देंगे, जिससे ये हमारा प्रेस हो जाएगा। तो मैं प्रेस कर लेती हूँ इसको। सबसे पहले इस तरह से हमें बिछा लेना है इसको, फाइल को इस तरह से। और हमें एक मोटा कपड़ा या डबल लेयर कपड़ा रखना है। यहाँ पे मैं पिलो कवर का यूज़ कर रही हूँ, और इस तरह से इसको बिछा लेना है इसके ऊपर। क्रीजिंग वाला पार्ट ये है हमारा, और प्रेस से हम इस तरह से इसको प्रेस कर लेंगे ताकि ये सीधा हो जाए। बहुत तेज़ हमें नहीं करना है, नहीं तो ये जल जाएगा। और इस तरह से हमें इसको सीधा कर लेना है। अभी ये सीधा हो जाएगा। फ्रेंड्स, ये हमारी सीधी हो गई है फाइल, और अब हम इस पर डिज़ाइन करेंगे। और मैंने जैसे कहा था कि हम लोग अगर सिलाई मशीन का यूज़ नहीं करना चाह रहे हैं, तो फिर हम बिना सिलाई मशीन के कैसे बनाएंगे, इसकी डिज़ाइन करेंगे। तो मैं यहाँ पे सार्टन का यूज़ कर रही हूँ। ये 10 रुपये की एक गड्डी आती है मार्केट में, और मैं यहाँ पे फेविकोल का यूज़ कर रही हूँ। ये बनाने के बाद आपको लगेगा कितना ये प्यारा ये लगता है, आप देखेंगे खुद। और मार्केट वाला जो आपका ऑनलाइन है उससे कहीं से भी कम नहीं लगेगा। इस तरह से आप इस पे पूरे में ग्लू लगा दें पहले, और हम इसका कार्नर बना लेंगे ऐसे। ये फर्स्ट वाली लेयर मैंने लगा ली है, और कार्नर पे जब आप कार्नर मोड़ें तो किसी वेट वाली चीज़ से इसको कवर कर दें, ताकि ये कार्नर जो है अच्छे से ग्लू से स्टिक हो जाए। अब मैं सेकंड लेयर लगाने वाली हूँ। यहाँ पे मैं ब्लू का यूज़ कर रही हूँ। तो मेरे पास ब्लू है, आपके पास ऑप्शनल जो भी कलर है, ये ऑप्शनल है। जो भी कलर है, अगर आप सिंगल कलर रखना चाहती हैं तो आप सिंगल रख लें, डबल लेयर लगाना चाहती हैं तो डबल लेयर लगा लें। थोड़ा सा छोड़ के हम लगाएंगे, सेकेंड वाली पट्टी को हम थोड़ा छोड़ के लगाएंगे। देखिए, थोड़ा सा फर्स्ट वाली से डिस्टेंस बनाएंगे। कार्नर के जो धागे हैं उसको काट लेंगे, या फिर लाइटर से इसको हम फिक्स कर देंगे, कार्नर का जो धागा है इसमें। ये सेकेंड लेयर हम लगा रहे हैं, और कार्नर पर हम एक वेट वाली चीज़ रख देंगे ताकि ये सेट हो जाए। इस तरह से हम चारों कार्नर पे लगा लेंगे। आप चाहे तो आप सिंगल लगा सकते हो। इसी तरह कार्नर को हम फिर से मोड़ लेंगे इस तरह से। तो फ्रेंड्स, इस तरह से मैंने देखिए 3 लेयर्स लगाई है, पहले येलो, ब्लू एंड फिर येलो। आप इस तरह से लगा सकती हैं। अगर आपको सिंगल लेयर लगाना है तो देखिए यहाँ पे मैंने एक ऑप्शन और रखा है। मैंने ये सिंगल लेयर लगाया है, थोड़ी सी चौड़ी वाली लेस लगाई है, लेकिन सिर्फ आगे लगाई है, ये बैक साइड में नहीं लगाए। अगर आप चाहें तो बैक साइड में भी लगा सकती, इस तरह से आप बना सकती हैं। और इससे पहले मैंने जो वीडियो अपलोड किया था वो था ये फ्रीज का मैट जो सिलाई मशीन से करना है। तो अगर जिनको सिलाई मशीन से नहीं आती है तो ये वाला पाइपिंग आप स्किप कर सकती हैं, और उसकी जगह पे आप ग्लू एंड रिबन से इस तरह का या फिर इस तरह का
आपके पास आप कर सकती हैं। तो और ये ऑनलाइन आप एक बार चेक कर लीजिएगा, ऑनलाइन से कहीं भी ये कम नहीं है और बेहद खूबसूरत लगने वाला है। कलर ऑप्शन बहुत सारे मिलते हैं, तो आप कलर चूज कर करके आप अपनी फ्रिज को सजाइए। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो एक लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें, शेयर कर दें और वेमेंस की दुनिया को और इस तरह के मैट को ज़रूर बनाइएगा। बहुत सस्ता पड़ने वाला है आपको। थैंक यू, बाय बाय।